हैप्पी नवरात्रि, हैप्पी हैप्पी नवरात्रि टू यू ऑल। तो मैं घर निकला हूँ गैंगटॉक से घर बस्ती की तरफ। ये देख लीजिएगा, ये पार्किंग जाने वाला रास्ता है। मैं आप पहुँचाऊँ सरमसा में। अब यहाँ से सीधा जाएंगे पार्किंग, क्योंकि मेरे पास दो ही ऑप्शन था। तो जाने का दो ही ऑप्शन था, तो दो ही ऑप्शन में एक राउंड से था, तो एक ये पार्किंग से था। तो मैंने सोचा कि पार्किंग के रास्ते आप तुमको कुछ दिखाते जाऊँ, तो इसलिए मैं लग रहा हूँ ये पार्किंग के रास्ते। ये सरमसा देख लीजिएगा, यहाँ का नज़ारा कुछ इस तरह का है, क्योंकि रास्ता एयरपोर्ट का रास्ता है, ये बन रहा है। आगे देख लीजिएगा कि इतना स्मूथ है यहाँ पर तो, लेकिन आगे थोड़ा बहुत बैक कटिंग हो रहा है, तो आप लोग का कच्चा देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर तो ठीक ठाक ही है। ये सरमसा है, ये देख लीजिएगा सरमसा का नज़ारा कुछ इस तरह का है। ये पूरा धान का खेत है, और ये जो जनवरी में होता है ना मकर संक्रांति, यहाँ उस टाइम पे यहाँ पर बड़ा मेला लगता है। वो मेला वगैरह सब यहाँ पर लगता है, इतना अच्छा दिखता है। उस टाइम में भी हो सके तो मैं आप लोग को दिखाने की कोशिश करूँगा। तो ये नज़ारा है अभी तो नवरात्रि का वाइब है पहाड़ों में। तो क्या बताऊँ, तो ऐसा ही तो चले। तो सुबह तो आपने कल का आपने इससे पहले का ब्लॉग देखा होता, आपने पता है। तो मैं ट्रैवल के लिए छोटा सा गाड़ी लिया था, तो उसके लिए पूजा करने के लिए निकला था। तो उसमें ये ब्लॉग भी डालने मैंने सोचा था, लेकिन बहुत लंबा होता था, तो इसलिए मैंने डाल नहीं पाया। तो इसलिए ये अलग सा बना रहा हूँ। आई होप आप लोग को ये भी पसंद आता होगा। तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ऐसे आप लोग का सपोर्ट भी सदैव जुड़ा रहे। तो अब यहाँ से चलते सीधा जाके पार्किंग कई जगह पर जाके वहाँ के रुके, वहाँ से बात करेंगे फिर। तो चलो ये शाम से अब यहाँ से निकलते, कितने टाइम लगेगा पता नहीं, तो जाना यही रास्ता है आगे। तो चले अब यहाँ से हम सीधा सिंगताम से तो नहीं गए, पार्किंग जा रहे हैं। पार्किंग में जाके एक जगह कहीं रुके, थोड़ा देख भी लेंगे, वहीं जाके आप लोग से फिर बात करेंगे। तो चलो अब जा रहे हैं हम पार्किंग की ओर। यहाँ पर तो स्मूथ है, थोड़ा आगे से तो आप लोग को थोड़ा रफ देखने को मिलता होगा, पता नहीं, अब देखेंगे। मैं भी पहली बार जा रहा हूँ 1 साल के बाद में। अब ये देखिए रफ रोड तो देखना शुरू हो चुकी है, यहाँ के से यहीं से शुरू हो चुकी है। ये मेरा नया गाड़ी है, आप लोग को सुबह मैंने बताया था कल का, ये से पहले का ब्लॉग देखा होता आप लोग को मालूम है। और ये गणेश जी पे नहीं आपको मालूम होगा, तो मैंने कहाँ से खरीदा था। तो लास्ट ब्लॉग आपने देखा होगा, तो उन लोग जिस चीज़ ने देखा है उन लोग का मालूम है।
तो ये देख लीजिए, मैं पार्किंग से 1-1.5 किलोमीटर नीचे आ चुका हूँ। क्योंकि रास्ते दिखा होगा, कई जगह अच्छा था, कई जगह तो बहुत ही ख़राब था। तो अभी तो हल्का हल्का बारिश भी आने लगा है। तो यहाँ पे आ चुका हूँ। अब यहाँ से 50% से अलिक ज़्यादा 60% तो मैं रास्ता कवर कर चुका हूँ। अब है 40%। तो चलते हैं, यहाँ से सीधा जाएंगे रिनक। रिनक से 8 किलोमीटर उधर जाना है, जो वेस्ट बंगाल की बॉर्डर है उस साइड। तो रिनक पहुँचते ही वहाँ का थोड़ा बहुत नज़ारा दिखाने की कोशिश करेंगे। उसके बाद आज का ब्लॉग भी एंड कर देंगे। तो देखिएगा, तो लास्ट ब्लॉग भी आपने देखा होगा, तो आपने बताया था ये कैसे हो था। आप लोग को अब ट्रैवलिंग ब्लॉग देखने को मिलेगा, ये से बोला था। तो यही है, तो आने वाले दिनों में भी अच्छा वाला ब्लॉग देखने का ज़रूर मिलेगा। तो इसे सपोर्ट बनाए जाइए और देखते रहिए और लाइक का बटन मारते जाइए। अब जाएंगे आगे की तरफ, तो सीधा मिलते हैं रिनक बाज़ार पहुँच के। यहाँ बच्चे लोग का नवरात्रि में इतना सब स्कूल छुट्टी है, तो इसलिए इन्जॉय कर रहा है। वो पहाड़ देखिए ना, वो पहाड़ है नाथङ माचङ कॉन्स्टिट्यूंसी है ये। और ये पारखा होगा शायद, पारखा या बिरिङ। ये पार्किंग से दूसरे रास्ता मोड़ता है, लेकिन मैं जा रहा हूँ रिनक की ओर। ये देख लीजिएगा फ्लावर कितना फूल पे खिला हुआ है। तो शॉर्ट ब्रेक लिया है यहाँ पर थोड़ा बहुत, तो इसलिए अब यहाँ से निकल रहा हूँ। तो रिनक जाके फिर मिलेंगे दोबारा। तो चलो। तो ये देख लीजिए रिनक आप पहुँचे। तो स्वागत है रिनक बाज़ार में आप सभी को। तो यहाँ भी थोड़ी देर नहीं रुकेंगे, हम यहाँ से सीधा निकलेंगे घर की तरफ, क्योंकि बहुत लेट हो चुके। आप लोग को पता ही होगा, सुबह 6 बजे पिछले ब्लॉग में देखा होगा, तो आपने 6 बजे निकले थे। तो ये देख लीजिए रिनक बाज़ार का नज़ारा। दुर्गा पूजा के लिए बहुत सारे लोग बिजी है। यहाँ पर भी गाड़ी जाम है। सिर्फ गैंगटॉक में ही नहीं है, सब छोटा मोटा बाजार सब में जाम। ये फेस्टिवल में सब लोग गैंगटॉक से इधर उधर जाता है, तो सब जगह जाम करके जाता है। देख लिया होगा, यहाँ से 9-10 किलोमीटर उधर जाना पड़ेगा। और ये हम पहुंच गए इस सिक्किम का पूरा लास्ट में। यहाँ से बॉर्डर है वेस्ट बंगाल का, थोड़ा आगे तक। तो उसके बाद सीधा हो जाएगा भूटान का बॉर्डर। तो ये है सिक्किम और वेस्ट बंगाल का बॉर्डर। अब हमको यहाँ के बाएं तरफ लेना है। आगे देख रहे हो गया अभी ये चेक पोस्ट, यहाँ से सीधा वेस्ट बंगाल होगा। तो थोड़ा आगे से फिर शुरू हो जाएगा भूटान का बॉर्डर। तो हमको जाना है बाएं तरफ, तो ये मोड़ लिया और थोड़ा आगे तक जाना है। उसके बाद पहुंच गए। 2-3 दिन जितने भी हुए हम यहाँ पे रहेंगे, आपको पता ही हो जाएगा। तो चलो आगे तक। तो ये देख लीजिए मैं घर पहुँच चुका हूँ। तो अब रेस्ट करेंगे, बहुत थक चुका हूँ। बिहान सुबह जल्दी निकला था। तो यही था आज का ब्लॉग, डेली ब्लॉग में। तो फिर अगले ब्लॉग में मिलेंगे दूसरे लोकेशन में दूसरे ब्लॉग के साथ। तब तक आप लोग भी जुड़े रहे, तब तक आप लोग भी सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, तो ऐसे जुड़े रहेगा। तो मिल जाए फिर इस ब्लॉग में। तो हमको इजाज़त दीजिए, नमस्कार, टाटा, बाय बाय।